जो पी साहब के बारे में नॉन लोकल बोल के कल नवीन यादव साहब एक इंटरव्यू में बात करे हमारा को अफसोस है जो उन्होंने बात करना गलत है जो पी जनार्दन रेडी बोले तो देवुड़ जो गरीब लोगों के उन मसीहा है जो कार्मिका नगर श्री राम नगर रहमत नगर यशुभ बड़ा जितने भी सलम एरिया है उन्होंने बस ऐसो है और जो उनको उनको वैसे नेता को जो बोल रहे नॉन लोकल है मैं लोकल हूँ बोले तो वो बात कुछ भी नहीं रहता ना लोकल नॉन लोकल की बात नहीं रहती अब मैं बोलना चाह रहा हूँ राहुल गांधी यूपी के का केरला में जाके ठहरे उसको आप लोकल बोलते नॉ लोकल बोलते हैं हिंदुस्तान में कहीं भी ठहर सकते ना, ना लोकल, लोकल, लोकल हो गए फिर वो सब बात कर रहे थे फिर इसमें लोकल नॉ लोकल की बात नहीं आती हम नवीन यादव साहब से ये बोलना चाह रहे आप जो बात बोले वो गलत है उसको आप विड्रा करो बात को आप ऐसा बोलना नहीं है कोई भी लोकल नहीं है यहाँ पर सब बाहर से है हैदराबाद बोले तो सब हैदराबादी कोई भी नहीं है सब बाहर से ऐसा गंज से है कर्नाटक से है कोई महाराष्ट्र से है कोई राजस्थान से है कोई संगारेडी से है सब गाँव से आके यहाँ बसे सो हैदराबाद में अब उसको अब आप नॉन लोकल लोकल की बात कर रहे हैं तो आपको लोकल वालों का वोट होना नॉन लोकल का वोट यहाँ पर ऐसा वाला वोटर नहीं होता हो नो ये नवीन साहब को बोलना चाह रहा हूँ आप जो बात बोले उसको विड्रा करो और आप ये बात बोले सो उसको आप सारी एक्सक्यूज करो सारी बोलना बोल के मैं बोलना चाह रहा हूँ अभ्यर्थी नवीन यादव ये तो नॉन लोकल पीजीआर गुचित व्याख्य चमापण चेली కేజీఆర్ గారు అభిమానులు తెలంగాణలో దేశంలో ఉన్నారు ఆ విధంగా బాధ్యత రహితంగా మాట్లాడడం మాకు ఆక్షేపణీయం తక్షణం అతను క్షమాపణ చెప్పాలని కోరుతా ఉన్నాము వారు ఇంత పెద్ద నాయకుడిని ఈ విధంగా లోకల్ నాన్ లోకల్ అనడం మోడీ గారు ఏ స్టేట్కు చెందినవారు గుజరాత్ వారు మరి దేశ ప్రధాని ఎట్లా అయిడు రాహుల్ గాంధీ ఎక్కడ యూపీ మరి ఆయన కేరళలో ఎట్లా నిలిచినాడు లోకలా నాన్ లోకలా భారతదేశంలో ఓటర్ అయి ఉండి ఎక్కడైనా నిలబడవచ్చు ప్రపోజల్ చేసేవాళ్ళు ఓటర్ అయి ఉండవచ్చు ఎక్కడ నిల్చోవచ్చు ఎక్కడైనా గెలుచో గెలవచ్చు ఈ లోకల్ నాన్ లోకల్ ఇష్యూ ఇది మంచి పద్ధతి కాదు ఆ భాష మంచిది కాదు విడ్రా చేసుకోవాలని కోరుతా ఉన్నాం